जय श्री राम मित्रों, आप जैसे कि देख रहे हैं ये जो डब्बा है, ये डब्बा काट कर इसमें पानी भरकर पशु पक्षियों के लिए गर्मी में पेड़ पर लगाया जाएगा, ताकि पशु पक्षी गर्मी में पानी पी सके और उनको पानी की कमी ना हो। मित्रों, आप गर्मी के सीज़न आ गए, आप सभी से निवेदन है कि आप भी इसी तरह का डब्बा बनाकर पेड़ घर कहाँ पर भी लटका दीजिए। प्रतिदिन उसमें पानी भरिए ताकि पशु पक्षियों को पर्याप्त मात्रा में पानी मिल सके। आपका यह पहल पशु पक्षियों के लिए अति उत्तम सिद्ध होगा। पशु पक्षी का ध्यान रखें।